कॉलेज की विंडो के बाद एक अद्भुत पक्षी देखने को मिला। देखो मतलब मैंने तो लाइफ में ऐसा पक्षी देखा नहीं। क्या कोई इसका नाम बताएगा कि कौन सा पक्षी है? ये अंदर आने की कोशिश कर रहा है पर ये जो विंडो है पूरी तरह से लॉक है। एक बार आप देख करके बताएंगे ये कौन सा पक्षी है? ऐसा पक्षी मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा है कभी। ध्यान से देखो इस पक्षी को एक बार। इसको मैं बचाने के लिए कोशिश करता हूँ दोस्तों, अभी कुछ करता हूँ इसके लिए।